नमस्कार दोस्तों। तो क्या आपको पता है कि ब्लैक होल के अंदर से कैसी आवाज़ आती है? चलिए जानते हैं आज अपन। तो शुरू करते हैं। ब्लैक होल से जुड़ी कई चीज़ें आज भी रहस्य बनी हुई हैं। कहा जाता है कि ब्लैक होल में कोई चला जाए तो वापस नहीं आ सकता। आप ये मान लो कि सूरज की रोशनी भी इसमें समा सकती है। इससे आप इसके पावर का अंदाज़ा लगा सकते हैं। नासा एक्सप्लेनेट ने ब्लैक होल के अंदर की आवाज़ शेयर की है। आप इसे सुन भी सकते हैं। ब्लैक होल में से तूफान जैसी आवाज़ आती रहती है। ये आवाज़ गर्म गैसों में तरंग पैदा होने से होती है। इसे एक तरह का कंपन बोल सकते हैं। तो आपका क्या कहना है इस बारे में? कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। थैंक यू।